Hello friends and welcome to Exams Made Simple, and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 19th of January 2020. So, 19 January 2020 ka news analysis dekhenge. Sunday ka din hai, aaj editorial ke jaise hi aate hain, teen cheeze aati hain FAQ mein. To pehle hum discuss karenge FAQ wala page, uske baad baaki news analysis dekhenge, kyunki ye editorial jaise rehte hain. Uske pehle hum questions dekh lete hain, what are the questions for today. First question is the military exercise Maitri 2019 was held between which countries? The Maitri naam ki exercise kin countries ke beech mein hui thi? Options are A India Vietnam, B India Maldives, C India Thailand ya D India Australia. Question number 2 is consider the following statements about quad grouping. To quad grouping ke regarding kaun kaun se statements sahi hain? First statement is saying that the quad grouping is a closed group consisting of India, Australia, Japan and USA. Second statement is saying that Japan pioneered the initiative in 2007 as a coalition of maritime democracies. Question number 3 is first quad talks were held in India. Which of the following statements are correct? 1 and 2 only, 1 only, 2 and 3 only, yeah, 1, 2 and 3. Question number 3 is consider the following statements regarding global oceans. So global oceans regarding kaun kaun se statements sahi hain? First statement is saying the horizontally stratified ocean supplies 99% of the earth's biologically habitable space. Second statement is saying seawater has the heat capacity of 4 times larger than air. Question statement 3 saying the average depth of the global ocean is about 3700 meter. So kaun kaun se statements sahi hain? 1 and 3 only, 2 and 3 only, 3 only, yeah, 1, 2 and 3 only. So you have to answer these 3 questions in the comment section below. Please do try to attempt the questions. My answers aapko is FAQ ko discuss karne ka bata dunga. Please do attend from your side. And agar aapko video pasand aaye to please do like and share the video as well. Let's start the news analysis part. The first news is coronavirus alert. So ab aapko China ki condition pata hogi. China, I hope पिछले न्यूज एनालिसिस में आपको बताया गया हो कि कोरोना वायरस जो है वो स्प्रेड होने लगा है. इसको वुहान वायरस भी कहा जा रहा है. दिस द न्यू वायरस इज नोन एज द वुहान वायरस. ये इंपॉर्टेंट टर्म याद रखिएगा, बिकॉज आई वाज रीडिंग पीआईबी दैट डे एंड मैंने पोर्टल में पीआईबी में अपडेट भी किया है ये चीज, ये न्यूज एनालिसिस की. इसको एनसीओवी बोलते हैं, एनसीओवी यानी कि न्यू कोरोना वायरस. एंड ये जो है ये एक्चुअली वुहान वायरस भी कहला रहा है. ओके, वुहान वायरस. चाइना में ही एक चीज स्प्रेड हुई थी पहले, जिसको हम बोलते हैं सार्स. सार्स बोलते हैं सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम. ओके, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम जिस वायरस से होता है वो भी कोरोना वायरस के जैसे ही होता है. बट अभी का जो है जिसको एनसीओवी हम बोल रहे हैं, न्यू कोरोना वायरस जो है ये आपका, ये थोड़ा सा जेनेटिकली डिफरेंट है फ्रॉम द सार्स वायरस. ओके, सार्स के वायरस से थोड़ा जेनेटिकली डिफरेंट है. अगर आपसे पूछता है यूपीएससी इज इट जेनेटिकली सेम वायरस विच स्प्रेड द सार्स, तो नहीं, ऐसा नहीं है. जेनेटिकली डिफरेंट है जो नया वायरस है. ओके, ये याद रखिएगा. जो न्यू वायरस है उसमें जो मेन इलनेस है, जो मेन बीमारी है जो कि हो रही है वो है निमोनिया. ओके, जब मेन जो बीमारी हो रही है वो है निमोनिया. ओके, याद रखिएगा. दिस इज द इंपॉर्टेंट पॉइंट, दीज आर द इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि बताने जरूरी है. ओके, याद रखना है. कोरोना वायरस बेसिकली उस फैमिली से बिलोंग करता है जहाँ पे कि सार्स यानी कि सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम और MERS मर्स यानी कि मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम हुआ था, उन्हीं की वेराइटी से होता है. एनसीओवी बोलते हैं सार्स. और इसमें डिफरेंस ये कि सार्स जो था बेसिकली वो एनिमल्स के ही टच से बस स्प्रेड हो रहा था. ओके, जैसे कि उसमें बैट्स थे. ओके, बैट्स थे एंड एक कैट थी, शिवे कैट्स थी. ओके, तो शिवेट कैट्स एंड बैट्स, दीज वर द प्राइमरी कॉज ऑफ द स्प्रेड ऑफ दैट वायरस विच स्प्रेड सार्स. यहाँ पे इस बार जो एनसीओवी है उसका एनिमल्स भी है और ह्यूमंस भी हो सकते हैं. दिस इज द थिंग. ओके, जो एनसीओवी है उसके एनिमल्स भी होते हैं और ह्यूमंस भी उसके कैरियर हो सकते हैं. सो दिस इज द डिफरेंस देयर. ओके, ये भी याद रखिएगा. जो मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम है बेसिकली वो साउथ आपका जो सऊदी अरेबिया वाला रीजन है वहाँ पे कैमल्स के थ्रू स्प्रेड हुआ था. ओके, मर्स का कोरोना वायरस जो था वो स्प्रेड हुआ था ड्रोमेडरी कैमल्स के थ्रू. ओके, याद रखिएगा. सार्स जो हुआ था वो शिवेट कैट्स यानी कि शिवे कैट्स के थ्रू हुआ था स्प्रेड और बैट्स के थ्रू. और ये जो आपका मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम है ये हुआ था आपका ड्रोमेडरी कैमल्स के थ्रू. ओके, ड्रोमेडरी कैमल्स के थ्रू ये स्प्रेड हुआ था. तो ये आपको बताना जरूरी था. आई होप यू गॉट क्लैरिटी रिगार्डिंग दैट. अब अगर हम बात करें कि चाइना ने क्या किया है, किस तरह से जीनोम सीक्वेंस डाटा को शेयर किया है, तो GISAID करके एक प्लेटफॉर्म होता है जिसको बोलते हैं ग्लोबल इनिशिएटिव ऑन शेयरिंग ऑल इन्फ्लुएंजा डेटा.
ग्लोबल इनिशिएटिव ऑन शेयरिंग ऑल इन्फ्लुएंसर डेटा, वहाँ पे चाइना ने सारा डेटा शेयर कर दिया है। अब इस डाटा शेयरिंग से क्या यूज़ होगा कि बेसिकली जो दूसरी कंट्रीज़ हैं, अगर वहाँ पे ऐसा कोई ख़तरा आता है तो उन कंट्रीज़ को पहले पता चल जाएगा और वो डायग्नोस्टिक किट्स तैयार करके रखेंगे, ड्रग्स तैयार करके रखेंगे, वैक्सीन्स बना करके रखेंगे अगर पॉसिबल हुआ तो। प्लस आइडेंटिफाई करना क्विक हो जाता है, अगर आपके एक कंट्री में स्प्रेड हो गई कोई चीज़ तो उसके सिम्टम्स को ध्यान में रखते हुए या उसके डेटा को ध्यान में रखते हुए दूसरी कंट्रीज़ में आइडेंटिफाई करना बहुत आसान हो जाता है। इसलिए GISAID यानी कि ग्लोबल इनिशिएटिव ऑन शेयरिंग ऑल इन्फ्लुएंजा डेटा को ये डेटा चाइना ने शेयर कर दिया है। अगर हम बात करें कितने इन्फेक्ट हुए हैं तो लगभग 41 out of 59 सस्पेक्टेड केसेस हैव बीन इन्फेक्टेड, तो अभी 40-41 केसेस ऐसे मिले हैं जिनको इन्फेक्शन हुआ है। ओके, सिम्टम्स उसमें थे फीवर, फटीग एकम्पनीड बाय ड्राई कफ विद अ फ्यू एक्सपीरियंसिंग डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग। ओके, तो ये कुछ सिम्टम्स थे, फीवर, फटीग, ड्राई कफ एंड एक्सपीरियंसिंग डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, ये याद रखना है। अब आगे हम बात करें कि हैज़ द वायरस बीन सीन पीपल आउटसाइड चाइना ऑल्सो, तो जहाँ जहाँ चाइना से कुछ लोग गए हैं, फॉर एग्जांपल थाईलैंड में एक केस मिला था वो भी चाइना से ही गया था, तो इस तरीके के कुछ केसेस ज़रूर मिले हैं जो कि आउटसाइड चाइना भी देखने को मिला है। ओके, एंड इंडिया ने भी ट्रेवल एडवाइजरी जारी की है कि अगर आप चाइना जा रहे हैं तो प्लीज़ बी कॉशियस। एंड ये मैंने आपको NCOV के बारे में ज़्यादातर चीज़ें बताने की कोशिश की है कि इसमें किस तरीके से स्प्रेड होता है और क्या डिफरेंस है इसका SARS से, तो आई होप यू गॉट क्लैरिटी रिगार्डिंग दैट। दूसरा जो मेन लीड आर्टिकल है वो है इज़ द इंडियन इकोनॉमी स्टेयरिंग एट स्टैगफ्लेशन, तो क्या इंडिया की इकोनॉमी स्टैगफ्लेशन की तरफ मूव कर रही है, इसके ऊपर ये आर्टिकल लिखा गया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्टैगफ्लेशन क्या है। स्टैगफ्लेशन देखो दो टर्म से मिलकर बना होता है, स्टैगफ्लेशन ये अगर लिखा है तो यहाँ पे दो टर्म्स आपको देखेंगे, एक तो है स्टैगनेंट, स्टैगनेंट यानी रुका हुआ है ना, स्टैगनेंट यानी रुका हुआ। दूसरा इसमें टर्म है इन्फ्लेशन, यानी कि रेट बढ़ जाते हैं जब चीज़ों के, जब दाम बढ़ जाते हैं तो वो इन्फ्लेशन कहलाता है। तो आपका स्टैगफ्लेशन में दो टर्म्स मिल गए, स्टैगनेंट एंड इन्फ्लेशन। तो स्टैगनेंट क्या होता है, स्टैगनेंट आपकी इकोनॉमी है और इन्फ्लेशन आपकी इकोनॉमी में देखने को मिले, जब दोनों कंडीशंस एक साथ होती हैं तो वो कहलाते हैं स्टैगफ्लेशन। अगर हम इंडियन इकोनॉमी की बात करें अभी तो मैं बिल्कुल आपको बताऊंगा कि रिटेल इन्फ्लेशन ज़्यादा है, रिटेल इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है तो कहीं ना कहीं महंगाई तो बढ़ रही है। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मैन्युफैक्चरिंग घट गई है, ऑटोमोबाइल सेक्टर को बहुत वीक हो गया है, हमारे यहाँ के जो प्रोडक्शन थी, जो प्रोडक्शन है वो और कॉन्ट्रैक्ट ही हुआ है ना, बढ़ा नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट हुआ है और घट गया है। तो ये दोनों कंडीशंस इंडिया की इकोनॉमी में आपको देखने को मिल जाएगी। 6 quarters से हमारे यहाँ ग्रोथ जो है वो कम देखने को मिली है, लगातार 6 quarters से हमारी जो ग्रोथ है वो कम है। इसी तरह अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो भी हमारे यहाँ ज़्यादा है, हमारे यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो ये कहीं ना कहीं एक तरीके से आप कह सकते हैं कि एक प्रिकर्सर है टू योर फाइनल स्टेज जो कि स्टैगफ्लेशन होगी, एक तरीके से ये प्रोसीड कर रहा है उस चीज़ को, इसके बाद जो चीज़ आएगी जो इसको प्रोसीड करेगी वो है स्टैगफ्लेशन ही। तो इंडिया इकोनॉमी बिल्कुल देख रही है टुवर्ड्स स्टैगफ्लेशन, दिस इज द सिचुएशन। इंडिया इकोनॉमी की हम बात करेंगे सिचुएशन की, तो हमारी जो ग्रोथ है लगातार 6 quarters से स्लोइंग ग्रोथ हमको देखने को मिल रही है, 4.5% तक ये गिर चुकी है ग्रोथ। एंड ये स्लोडाउन का रीज़न अगर हम देखें, अगर स्लोडाउन का रीज़न देखें तो बहुत सारे लोगों ने अलग अलग रीज़न किया है। ओके, बहुत सारे लोगों ने अलग अलग रीज़न दिया है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट रीज़न आउट ऑफ देम इज़ द कंज्यूमर डिमांड, सबसे बड़ा जो रीज़न है उन सब के बीच में वो है कंज्यूमर डिमांड। ये कहा जा रहा है कि कंज्यूमर डिमांड नहीं कर रहे हैं, अगर डिमांड नहीं करेंगे तो वो कंज्यूम नहीं करेंगे, अगर कंज्यूम नहीं करेंगे तो प्रोडक्शन घटेगा, ग्रोथ घटेगी, और ये सारी चीज़ें उन्होंने रीज़न दिया है फॉर दिस। कंज्यूमर डिमांड इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट रीज़न, याद रखिएगा, जो स्लोडाउन देखने को मिला हमारी इकोनॉमी में। स्लोडाउन का रीज़न कंज्यूमर डिमांड ही है ना, महंगाई का रीज़न कंज्यूमर डिमांड नहीं है, लेकिन स्लोडाउन का रीज़न ज़रूर आपका कंज्यूमर डिमांड का घटना है। Why does stagflation occurs according to the economist? क्यों stagflation होता है? तो अगर हम देखें तो एक relationship होता है between economic growth and inflation. There is a relationship between economic growth and inflation. और ये जो idea है economic growth का relation inflation के साथ बताने का, वो सबसे पहले किया था William Phillips ने by using his Phillips curve. Okay? Phillips curve उन्होंने बनाया था. Okay? And in that Phillips curve, he made that Phillips curve based on the statistical studies of inflation and unemployment. ओके, तो फिलिप्स कर्व जो होता है बेसिकली वो इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट के बीच का कर्व होता है, जो कि विलियम फिलिप्स ने सबसे पहली बार बनाया था, ये न्यूजीलैंड के थे। तो अगर आप चाहें तो मैं आपको एक बार वो कर्व दिखाना चाहता हूँ जो कि फिलिप्स कर्व होता है,
इस तरीके का कर्व होता है, दिस इज व्हाट फिलिप्स कर्व इज। तो जो आपको यहाँ पे दो एक्सेस आपको दिख रहे होंगे, एक्स एक्सेस एंड वाई एक्सेस, लेट मी शो यू, ये जो एक्सेस है ये है इन्फ्लेशन का एक्सेस, और ये जो एक्सेस है ये अनएम्प्लॉयमेंट का एक्सेस है। तो अगर आप देखो तो जब इन्फ्लेशन ज़्यादा है, यहाँ पे इन्फ्लेशन ज़्यादा है तो यहाँ पे आपको अनएम्प्लॉयमेंट देखो कम मिलेगा, अनएम्प्लॉयमेंट कम मिलेगा। इसका क्या उन्होंने बताया था एग्जैक्टली, एक अपने टर्म से मैं आपको बताता हूँ कि अगर ग्रोथ इंक्रीज होगी, इफ द ग्रोथ विल इंक्रीज, दैट विल इंक्रीज द इन्फ्लेशन। अगर ग्रोथ इंक्रीज हो रही है इसका मतलब है कि इन्फ्लेशन इंक्रीज हो रहा है, और अगर ग्रोथ इंक्रीज हो रही है इसका मतलब कि जॉब्स इंक्रीज हो रहे हैं, जॉब्स, और अगर जॉब्स इंक्रीज होंगे तो अनएम्प्लॉयमेंट डिक्रीज होगा। कॉमन सेंस है ना, अगर जॉब्स बढ़ेंगे तो अनएम्प्लॉयमेंट डिक्रीज होगा। तो ग्रोथ के बढ़ने से जॉब्स बढ़ते हैं और इन्फ्लेशन बढ़ता है, ये चीज़ फिलिप्स ने कही थी। ग्रोथ के बढ़ने से जॉब्स बढ़ते हैं और इन्फ्लेशन बढ़ता है, और अगर जॉब्स बढ़ते हैं तो अनएम्प्लॉयमेंट कम होता है, इसीलिए इन्वर्स रिलेशनशिप है, याद रखना, इसीलिए ये इन्वर्स रिलेशनशिप है। जब इन्फ्लेशन ज़्यादा है तो अनएम्प्लॉयमेंट कम है, और जब इन्फ्लेशन कम है तो अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा है। याद रखिएगा यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट की बात चल रही है, अगर इन्फ्लेशन ज़्यादा है मतलब ग्रोथ ज़्यादा है, और मतलब कि आपका जॉब्स ज़्यादा है, अगर जॉब्स ज़्यादा है इसका मतलब क्या हुआ, अनएम्प्लॉयमेंट कम है ना। अगर जॉब ज़्यादा लोगों की लग जाएगी तो अनएम्प्लॉयमेंट कम हो जाएगा, है ना, और अगर जॉब कम लोगों की लगेगी तो अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा लोगों को ज़्यादा हो जाएगा। तो वही है कि ज़्यादा लोगों की जॉब कब लगती है, जब ग्रोथ बढ़ती है, जब ग्रोथ इंक्रीज होगी तो इन्फ्लेशन भी होगा और जॉब्स भी बढ़ेंगी, लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट घट जाएगा, ठीक है ना। और अगर ग्रोथ घटेगी तो जॉब्स भी घटेंगी और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगा, तो ये आपको याद रखना है। नाउ इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग टू अंडरस्टैंड दैट ये जो प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा टफ सिचुएशन होती है, क्योंकि यहाँ पे दो कॉन्ट्राडिक्टरी चीज़ें हैं, जैसे कि एक तो ग्रोथ जो है अपनी वो कम है यहाँ पे, और इन्फ्लेशन अपना ज़्यादा है, ऑलरेडी इन्फ्लेशन ज़्यादा है। ये बहुत कॉन्ट्राडिक्टरी कंडीशन है, क्यों, क्योंकि अगर आप ग्रोथ बढ़ाने जाओगे तो ऑलरेडी जो इन्फ्लेशन ज़्यादा है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा, है ना, वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा, है ना। तो ये एक सिचुएशन होती है जो कि अभी मैंने फिलिप्स कर्व के थ्रू आपको बताया कि अगर ग्रोथ बढ़ती है तो इन्फ्लेशन बढ़ता है, और इंडिया की कंडीशन अभी स्टैगफ्लेशन एक बहुत ज़्यादा टफ सिचुएशन होती है, क्योंकि यहाँ पे ग्रोथ तो डिक्रीज रहती है लेकिन इन्फ्लेशन बढ़ा रहता है। ये नहीं कि ग्रोथ कम है तो इन्फ्लेशन भी घट जाए, तो हम बहुत ईजिली इसको सॉल्व कर सकते हैं, पर अगर ग्रोथ भी डिक्रीज है और इन्फ्लेशन इंक्रीज है तो उसको इतना जल्दी ईजिली आप सॉल्व नहीं कर सकते, क्योंकि ग्रोथ अगर आप बढ़ाने जाओगे तो आपका इन्फ्लेशन और ज़्यादा बढ़ जाएगा, है ना। तो ये एक सिचुएशन रहती है, टफ सिचुएशन कहलाती है। यहाँ पे क्यों क्या किया जा सकता है, बेसिकली व्हाट कैन बी डन, व्हाट इज़ द वे आउट ऑफ दिस। तो बेसिकली इकोनॉमिस्ट ने ये कहा है, पॉलिसी मेकर्स ने, कि यहाँ पे हमको इन्फ्लेशन के ऊपर वरी करने बंद कर देना चाहिए, अभी हमको इन्फ्लेशन के ऊपर वरी नहीं करना चाहिए। व्हाट वी शुड टारगेट इज वी शुड बूस्ट द इकॉनमी, इकॉनमी को बूस्ट करने की ज़रूरत है, वहाँ पे ग्रोथ लाने की ज़रूरत है, वहाँ पे हमको कंजम्पशन बढ़ाने की ज़रूरत है, बूस्ट करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे उन्होंने आरबीआई को सजेशन दिया कि आप तो अपनी मॉनेटरी पॉलिसी में चेंजेस करो। मैंने आपको बताया कि अगर आरबीआई चाहे तो ग्रोथ को बढ़ा सकती है, कैसे, इंटरेस्ट रेट को डिक्रीज़ करके। अगर वो इंटरेस्ट रेट को डिक्रीज़ कर देते हैं तो बाकी के बैंक्स भी इंटरेस्ट रेट को डिक्रीज़ कर देंगे और उनके लोन लोग ज़्यादा लेने लगेंगे। अगर इंटरेस्ट रेट डिक्रीज है तो लोग लोन ज़्यादा लेंगे, कंपनीज लोन ज़्यादा लेंगी, अगर वो लोन ज़्यादा लेंगी तो प्रोडक्शन ज़्यादा करेंगी, और अगर लोग ज़्यादा लोग लोन लेंगे तो उनके पास पैसा बढ़ेगा, अगर उनके पास पैसा बढ़ेगा तो वो कंजम्पशन को इंक्रीज़ करेंगे। तो इस तरीके से आप चाहें अगर तो ग्रोथ को स्पर दे सकते हैं, ग्रोथ को थोड़ा सा मूवमेंट दे सकते हैं। आरबीआई अगर चाहे तो अपनी मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू इंटरेस्ट रेट को घटा दे। फिर से मैं रिलेशनशिप बता देता हूँ, अगर आरबीआई इंटरेस्ट रेट को डिक्रीज़ करता है तो बाकी के जो बैंक्स हैं वो भी इंटरेस्ट को डिक्रीज़ करेंगे, इंटरेस्ट रेट को, और अगर इंटरेस्ट रेट डिक्रीज होगा तो लोग लोन ज़्यादा लेंगे, जब लोन ज़्यादा लेंगे तो उनके हाथ में जो पैसा है वो बढ़ेगा, अगर पैसा बढ़ेगा तो कंजम्पशन बढ़ेगा। ये रिलेशनशिप चलता है बेसिकली, और इस तरीके से आप कंजम्पशन को इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो सजेशन है बेसिकली यही कि आपको अभी इन्फ्लेशन को टारगेट नहीं करना चाहिए, इन्फ्लेशन को इतना ज़्यादा वो नहीं देना चाहिए तवज्जो, लेकिन आपको ग्रोथ को ज़रूर इंक्रीज़ करना चाहिए, ठीक है ना। कुछ लोग ये भी बोलते हैं, कुछ जो और दूसरे सजेशन देते हैं कि आप अगर ज़्यादा लिक्विडिटी इंजेक्ट कर दोगे सिस्टम में तो वो और ज़्यादा हो सकता है इन्फ्लेशन ला दे विदाउट बूस्टिंग द ग्रोथ, हो सकता है कि इन्फ्लेशन और बढ़ जाए लेकिन ग्रोथ इंक्रीज ना हो, तो एक ये भी कंडीशन दी जाती है ना। तो इस तरीके से इन्होंने ये बोला है बेसिकली कि दूसरा जो व्यू है ये है बेसिकली कि इट इज़ वर्थ नोटिंग दैट अगर आपको और चेंजेस अगर आप कर सको, फॉर एग्जाम्पल क्रेडिट एक्सपेंशन अगर आप कर सको बैंक्स के थ्रू, ओके, क्रेडिट एक्सपेंशन करो बैंक्स के थ्रू और एक सस्टेनेबल ग्रोथ लाने की कोशिश करो तो हो सकता है कि काम हो जाए। मतलब कि जो सिस्टेमिक फ्लॉज हैं, जो स्ट्रक्चरल इश्यूज हैं इकोनॉमी से, उनको दूर करने की कोशिश करो, सप्लाई साइड को आप सही करो अपनी, है ना, आप रॉ मटेरियल्स
का रेट जो है उसको डिक्रीज करो, रॉ मटेरियल्स को किसी तरीके से कम करो। तो ये कुछ अलग सजेशंस हैं जो कि दिए जाते हैं फॉर काउंटरिंग दिस स्टैगफ्लेशन। अगला जो आर्टिकल है बेसिकली कैन स्टेट्स चैलेंज द वैलिडिटी ऑफ सेंट्रल लॉज। नाउ दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल। स्टेट्स जो हैं क्या वो सेंट्रल लॉज की वैलिडिटी को चैलेंज कर सकते हैं? फॉर एग्जांपल अभी ये न्यूज़ में क्यों है, व्हाई दिस आर्टिकल हैज बीन गिवन, क्योंकि अभी केरला ने बेसिकली सुप्रीम कोर्ट में जाकर के CAA के अगेंस्ट जाके वहां पे फाइल कर दिया अंडर आर्टिकल 131, आर्टिकल 131 याद रखना, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। ये बात करता है ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ओके, सुप्रीम कोर्ट के ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन की बात करता है, जिसमें कि स्टेट्स और स्टेट्स के बीच में अगर ट्रेवल है, स्टेट्स और सेंटर के बीच में अगर ट्रेवल है, ओके, सेंटर और स्टेट के बीच में अगर ट्रेवल है, तो ये सारे जो केसेस होते हैं वो आर्टिकल 131 यानी कि ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत आते हैं। अब क्या इस ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के अंदर स्टेट्स जा करके ये बोल सकते हैं कि वो किसी सेंट्रल लॉ से खफा हैं या किसी सेंट्रल लॉ को इंप्लीमेंट नहीं करना चाहते हैं, किसी सेंट्रल लॉ के थ्रू उनके जो राइट्स उनका हनन हुआ है, क्या ऐसी चीज़ की जा सकती है? तो आर्टिकल 131 क्या बोलता है हम देखते हैं। बेसिकली आर्टिकल 131 कन्फर्स एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन ऑन द सुप्रीम कोर्ट इन डिस्प्यूट्स इन्वॉल्विंग स्टेट्स। जो स्टेट्स का डिस्प्यूट होता है उसमें सुप्रीम कोर्ट के पास आर्टिकल 131 के तहत बहुत ज़्यादा पावर्स हैं, ओके, वो स्टेट्स और स्टेट के बीच के डिस्प्यूट को, स्टेट्स और सेंटर के बीच के डिस्प्यूट को देख सकती है अंडर आर्टिकल 131, याद रखना। What happens when a state feels its legal right have been violated by another state or the center? क्या होता है अगर स्टेट को लगता है कि उनके जो लीगल राइट्स हैं उनको वायोलेट किया है सेंटर ने और स्टेट ने? सिंपल सी बात यह है कि अगर उनको ऐसा लगता है तो वो डिस्प्यूट जाके रेज कर सकते हैं इन द सुप्रीम कोर्ट। तो क्या ये सूट मेंटेनेबल है? क्या सुप्रीम कोर्ट के लिए ज़रूरी है कि वो इस केस को देखे सेंटर के अगेंस्ट जो वो जा रहे हैं? तो बेसिकली इसके दो केसेस हैं, दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी केसेस हैं, दो केसेस हैं बट दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी हैं। अगर हम 2011 में बात, there is a case of state of Madhya Pradesh versus the Union of India, state of Madhya Pradesh versus Union of India में Supreme Court ने ये कहा था कि नहीं आप इस तरीके से नहीं challenge कर सकते हो। दूसरा जो case है वो है 2014 का state of Jharkhand versus state of Bihar, okay, state of Jharkhand versus state of Bihar, this is the 2014 case। यहाँ पे Supreme Court ने ये बोला जरूर कि यहाँ पे अगर हाँ इस तरह का कोई law होता है जो कि 131 के थ्रू फाइल होता है तो वो Supreme Court देखेगा। तो अब बेसिकली ये है कि जो दोनों मैटर हैं वो दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी रिजल्ट्स हैं, इसलिए ये डिसाइड करना कि क्या ये सही किया केरला ने और केरला के बाद छत्तीसगढ़ ने भी सेम वही चीज़ की है, तो क्या वो दोनों चीज़ें सही हुई हैं नहीं हुई हैं, क्या वो वैलिडिटी को चैलेंज कर सकते हैं। लेकिन ये चीज़ क्लियर है कि अगर ये दो कॉन्ट्राडिक्टरी जजमेंट्स हैं और जो दूसरा जजमेंट है वो बाद का है, मतलब 2014 का है, पहला वाला तो 2011 का है जिसे मना किया था, लेकिन दूसरा वाला जिसमें हाँ किया है वो 2014 का है, तो हो सकता है कि इस बार जो ये तीसरा केस अभी हो रहा है छत्तीसगढ़ में और आपके केरला में, इसके लिए एक बड़ी बेंच की ज़रूरत पड़े, लार्जर बेंच को सेटअप किया जाए टू एडजुडिकेट दिस, है ना, तो ये हो सकता है। अगले पेज पे आते हैं जो कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पेज है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे टीबी डायग्नोस्टिक्स टेस्ट डेवलप्ड इन इंडिया हैज़ हाई एक्यूरेसी सेज WHO। तो WHO ने कहा है कि एक टीबी डायग्नोस्टिक टेस्ट है यानी कि ट्यूबरकुलोसिस का डायग्नोस्टिक टेस्ट है जो कि इंडिया में डेवलप हुआ है, उसकी एक्यूरेसी ज़्यादा है। यहाँ पे हम बात करें ट्रू नेट MTB की। ट्रू नेट MTB इज अ टेस्ट विच इज हैज़ बीन डेवलप्ड इन इंडिया, याद रखना इसका नाम है ट्रू नेट MTB। अगर आपसे पूछता है UPSC की ट्रू नेट MTB वॉज इन न्यूज रिसेंटली व्हाट इज दिस, इट इज़ अ टीबी डायग्नोस्टिक टेस्ट, टीबी डायग्नोस्टिक टेस्ट विच हैज़ बीन डेवलप्ड इन इंडिया, ओके, याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या है ये बेसिकली? इट इज़ अ मॉलिकुलर डायग्नोस्टिक टेस्ट टू डायग्नोस पल्मोनरी एंड एक्स्ट्रा पल्मोनरी TB एंड रिफैम्पिसिन रेजिस्टेंट TB। रिफैम्पिसिन नाम की एक मेडिसिन आती है, अगर उसको रेजिस्ट कर ले कोई TB तो उसको रिफैम्पिसिन रेजिस्टेंट TB बोलते हैं। तो उनको भी अगर आप डिटेक्ट करना चाहते हो तो यू कैन डिटेक्ट दैट बाई यूजिंग दिस ट्रू नेट MTB टेस्ट, ओके। इट्स एज अ हाई, इट हैज़ अ हाई डायग्नोस्टिक एक्यूरेसी एज इनिशियल टेस्ट टू डायग्नोस TB। बहुत ज़्यादा इसकी एक्यूरेसी ज़्यादा है एंड आप डिटेक्ट कर सकते हैं रिफैम्पिसिन रेजिस्टेंस को भी डिटेक्ट कर सकते हो बाई यूजिंग दिस ट्रू नेट MTB, याद रखना। किसने डेवलप किया है? इट हैज़ बीन डेवलप्ड बाय गोवा बेस्ड मॉलबियो डायग्नोस्टिक्स, तो गोवा का है मॉलबियो डायग्नोस्टिक्स, उसने इसको डेवलप किया है एंड इसको रीअश्योर किया है ICMR यानी कि इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ने इसको इस डायग्नोस्टिक्स टूल को SSB किया है। इट इज़ चीपर दैन अनदर टेस्ट, एक और टेस्ट होता है जैसे कि उसको बोलते हैं एक्सपर्ट टेस्ट, ये भी TB का टेस्ट है एक्सपर्ट। तो ये जो ट्रूनेट MTB है ना ये ज़्यादा चीपर है, इसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं बताता हूँ। एक चीपर टेस्ट है,
बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता रहा हूँ, याद रखना इसका। ट्रू नेट एम टी बी एक चीपर टेस्ट है, इसकी कॉस्ट कम है, इसकी सेंसिटिविटी ज़्यादा है। द सेंसिटिविटी ऑफ दिस ट्रू नेट एम टी बी, जो स्पूटम आपका जो लिया जाता है स्पेसिमन, जो स्पूटम माइक्रोस्कोपी है उसकी सेंसिटिविटी इसमें बहुत ज़्यादा है। ओके, इट हैज़ अ सेंसिटिविटी ऑफ नियरली मतलब 83% के आसपास है, और जो स्पूटम माइक्रोस्कोपी है वहाँ पे 50% की टेस्ट सेंसिटिविटी थी। पहले जो सेंसिटिविटी मिलती थी वो 50% की मिलती थी, यहाँ पे सेंसिटिविटी 98% की मिलती है ना, तो सेंसिटिविटी ज़्यादा है इस टेस्ट की। बीट्स स्मियर माइक्रोस्कोपी, तो अगर हम ये बात करें कि कितने केसेस ज़्यादा मिले हैं, तो अगर हम देखें तो इनकी टेस्ट की एक्यूरेसी इतनी ज़्यादा है कि पहले से लगभग 30% ज़्यादा लोगों को मतलब पता चल रहा है। पहले जिन लोगों को नहीं भी पता चलता था उनको भी पता चल रहा है पॉजिटिव केसेस, मतलब ज़्यादा लोगों का भला होने लगा है, लोगों को पता तो एटलीस्ट चल रहा है, डिटेक्ट तो हो रहा है, डायग्नोस तो किया जा रहा है कम से कम। इसकी कॉस्ट कम है, इट्स कॉस्ट इज लेस, ये भी आपको याद रखना, इसकी कॉस्ट जो कम है, प्लस ये टाइम कम लेता है, जो डिले होती थी, टाइम डिले होता था वो डिक्रीज हो गया है। ओके, टाइम कम लेता है, तो ये इसके फायदे हैं ट्रूनेट एमटीबी के, ये आपको बताने जरूरी था। आई होप यू गॉट क्लैरिटी रिगार्डिंग दैट। अगली जो न्यूज़ है हम बात करेंगे, आईआईटी बॉम्बे ने एक बनाई है चीज़ जो कि आपका हैवी मेटल्स को वाटर से सेपरेट करने का काम करेगा। इट विल रिमूव द हैवी मेटल्स फ्रॉम द वाटर। हैवी मेटल्स के नाम में लूँ तो अगर आर्सेनिक लूँ, क्रोमियम, कैडमियम, मरकरी, दीज आर द हैवी मेटल्स। आर्सेनिक, क्रोमियम, कैडमियम एंड मरकरी, दीज आर द हैवी मेटल्स फाउंड इन वाटर। इनको रिमूव करने के लिए एक बेसिकली मैरी गोल्ड लाइक स्ट्रक्चर बनाया जा रहा है, मैरी गोल्ड लाइक, मैरी गोल्ड का स्ट्रक्चर है, इसका नाम बेसिकली है आपका नैनो स्ट्रक्चर, कार्बन बेस्ड नैनो स्ट्रक्चर, याद रखिएगा कार्बन बेस्ड नैनो स्ट्रक्चर, CBN, कार्बन बेस्ड नैनो स्ट्रक्चर। ये चीज़ बनाई है IIT बॉम्बे के लोगों ने, एंड लगभग इसकी 80-90% की एड्जॉर्प्शन एफिशिएंसी है फॉर ऑल द हैवी मेटल्स, लगभग 80-90% की एड्जॉर्प्शन एफिशिएंसी है, एंड इट इज़ वेरी सुटेबल फॉर रिमूविंग योर हैवी मेटल्स लाइक आर्सेनिक, क्रोमियम, कैडमियम एंड मरकरी फ्रॉम वाटर। तो ये आपको याद रखना है, ये है कार्बन बेस्ड नैनो स्ट्रक्चर, मैरी गोल्ड लाइक स्ट्रक्चर है, इसमें इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ नहीं किया जाता है, नो इलेक्ट्रिसिटी इज रिक्वायर्ड फॉर द नैनो स्ट्रक्चर टू रिमूव हैवी मेटल्स, इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ नहीं किया जाता है, एंड दीज नैनो स्ट्रक्चर्स कैन बी रिसाइकल्ड एंड रीयूज्ड मल्टीपल टाइम्स, इनको आप रिसाइकल एंड रीयूज कर सकते हो मल्टीपल टाइम्स। तो ये भी इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है, आपको हाईलाइट कर देता हूँ, इट कैन बी यूज अगेन एंड अगेन, है ना। तो ये कुछ पॉइंट्स थे कार्बन बेस्ड नैनो स्ट्रक्चर के जिसका यूज किया जा रहा है फॉर रिमूविंग द हैवी मेटल। अब अगर मैं आज के फ्रंट पेज पे आऊँ तो कोई भी न्यूज़ नहीं जो कि डिस्कस करने योग्य हो। एक बार मैं आपको हेडिंग ज़रूर पढ़ के बताऊँगा क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि कोई ऐसी न्यूज़ नहीं है, नहीं तो आप बोलेंगे कि सर फ्रंट पेज से कुछ डिस्कस नहीं किया। अगर आप देखो तो 2G मोबाइल फ़ोन्स की जो सर्विसेज हैं वो जम्मू कश्मीर में स्टार्ट कर दी गई हैं। ओके, 2G मोबाइल फ़ोन्स की सर्विसेज स्टार्ट कर दी गई जम्मू कश्मीर में, तो ये ठीक है, आपको पता चल गया। तो ये उड़ीसा पुलिस विन फ्रेंड्स ट्रस्ट विद अ स्केटिंग रिंक, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। ग्रीन नॉड फॉर ऑयल गैस एक्सप्लोरेशन हैज़ बीन वेव्ड ऑफ, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। दिल्ली कांग्रेस नेम्स फॉर 54 कैंडिडेट्स, इंपॉर्टेंट नहीं। रिलीफ फॉर प्रोटेस्टर्स इन मुजफ्फरनगर, इंपॉर्टेंट नहीं। आलमगिरी सेज ऑल इज वेल बिटवीन DMK कांग्रेस, इंपॉर्टेंट नहीं। अ डिकेड लॉन्ग ड्राइव फॉर रोड सेफ्टी, इंपॉर्टेंट नहीं है। शवाना आजमी रोड एक्सीडेंट, इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये देखो आपको हेडिंग्स ने पढ़ के बता दी है कि ये सारी इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना। अब जो इंपॉर्टेंट पेज है जिसमें न्यूज़ है वो है 10वां पेज, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इंडिया पाक ट्रेड फ्रीज हिट्स थाउजेंड्स। तो अभी रिपोर्ट आई है, बेसिकली रिपोर्ट आई है, एंड उस रिपोर्ट में बोला गया है बेसिकली कि जो इंडिया और पाकिस्तान का ट्रेड रुका हुआ है बिकॉज ऑफ 2019, अगर हम 2019 से देखें, पुलवामा अटैक से ये स्टार्ट हुआ था बेसिकली, उसके बाद MFN स्टेटस जो कैंसिल किया, मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस कैंसिल किया पाकिस्तान का, एंड उसके बाद हमने ड्यूटीज़ भी इंपोर्ट की लगाई दूसरे के ऊपर, तो बेसिकली ट्रेड टाइज जो है इंडिया और पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ है। उसके बाद जो ट्रकर्स हैं, जो ट्रक वाले हैं और इस तरीके के बॉर्डर पर जो बहुत सारे लोग काम करते थे, उनका बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, बिलियंस में नुकसान हुआ है, अगर आप बात करें तो मिलियंस में नुकसान हुआ है, एंड इससे जो है काफ़ी लोगों की जॉब सिक्योरिटी भी हिट हुई है, जॉब सिक्योरिटी हिट हुई है, प्लस इकॉनमी को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है, ठीक है ना, इकॉनमी को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। एंड यहाँ पे लिखा हुआ है नॉट बिजनेस एट ऑल ड्यू टू द इकोनॉमिक सैंक्शंस फॉलोइंग द पुलवामा अटैक, इंपोर्ट फ्रॉम पाकिस्तान, एक्सपोर्ट ऑफ इंडियन गुड्स टू द कंट्री विदनेस अ सिग्निफिकेंट डिक्लाइन। तो इंपोर्ट हमारा पाकिस्तान से डिक्रीज हुआ है और जो एक्सपोर्ट हम करते थे पाकिस्तान को, दैट हैज़ डिक्लाइन। तो अगर आप ये ग्राफ देखें, इस ग्राफ में जो ब्लू वाला है वो आपका 2018 का है, रेड वाला आपका 2019 का है। देखो 18 में जो चीज़ ज़्यादा थी, ऊपर ऊपर लेवल पे थी, वो सारी नीचे हो गई, देखो इतना इतना नीचे आपको गैप दिख रहा होगा।
इंपोर्ट फ्रॉम पाकिस्तान में हमारा इतना ज़्यादा था, लगभग $32 मिलियन के आसपास चल रहा था, वो डिक्रीज होकर देखो जीरो पे आसपास आ गया है, $1-4 के आसपास आ गया है, तो $1 मिलियन के आसपास। तो ये देखो बेसिकली है जो इशू है, काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे जम्मू कश्मीर के जो LOC ट्रेडिंग पॉइंट्स हैं वो पूरे क्लोज हो चुके हैं। क्या जो जो इशूज़ है बता रहा हूँ, ट्रेडर्स एंड ट्रकर्स बेसिकली दे आर द वन हु आर लूजिंग, और वो क्या होप कर रहे हैं कि दैट गवर्नमेंट विल गिव कंपनसेशन फॉर देयर लॉसेस, या फिर अल्टरनेटिव ट्रेडिंग मार्केट्स, इंटरनली अल्टरनेटिव ट्रेडिंग मार्केट्स उनको प्रोवाइड किए जाएंगे, जहां पे वो अल्टरनेटिवली ट्रेड कर सकते हैं, ताकि उनको जो उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया, जो उन्होंने खरीदा है, वो उसका लॉस ना हो उनको, है ना। बेसिकली ये चीजें यहां पे वो डिमांड कर रहे हैं। तो दिस वाज अ न्यूज आइटम यहां पे। यहाँ पे रिड्यूस GST ऑन कोक्लियर इम्प्लांट्स, ये राहुल गांधी ने लेटर लिखा है निर्मला सीतारमण को कि आप GST कोक्लियर इम्प्लांट्स में कम कर दीजिए। ये कोक्लियर इम्प्लांट्स क्या होते हैं बेसिकली बता दो, दे आर यूज्ड एज एक्सेसरीज फॉर हियरिंग डिसेबिलिटी, जिनको सुनने में तकलीफ होती है उनको, उनके लिए ये असिस्ट की तरह यूज़ किया जाता है कोक्लियर इम्प्लांट्स। तो अगर आपसे कोई पूछे कि कोक्लियर इम्प्लांट्स कहाँ यूज़ होते हैं बेसिकली, तो दे आर यूज्ड फॉर यूज्ड बाय द पर्सन विद हियरिंग इम्पेयरमेंट, तो उन लोगों के लिए राहुल गांधी ने ये लेटर लिखा था निर्मला सीतारमण को कि प्लीज़ यू हैव टू रिड्यूस द GST फॉर देम, क्योंकि 5% और 12% की GST लगती है कोक्लियर इम्प्लांट्स में, तो ये उन्होंने लेटर लिखा। तो कोक्लियर इम्प्लांट्स मेरे को मेन बताना था आपको कि क्या इंपॉर्टेंट है। नृपेंद्र मिश्रा टू हेड द नेहरू मेमोरियल म्यूजियम, तो नेहरू मेमोरियल म्यूजियम याद रखना, नेहरू मेमोरियल म्यूजियम 1996 में बना था म्यूजियम, एंड उसका जो नया, उसके जो नए एग्जीक्यूटिव हैं बेसिकली, उसके जो नए चीफ हैं वो नृपेंद्र मिश्रा को बनाया गया है। नृपेंद्र मिश्रा क्या थे पहले, उनका पास्ट बताऊं अगर आपको, तो ही वाज द प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर, ही वाज द प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर, एंड उनको ही चीफ बनाया गया है, चेयरपर्सन बनाया गया ऑफ द नेहरू मेमोरियल म्यूजियम। नेहरू मेमोरियल म्यूजियम की बात करें तो इट वॉज म्यूजियम एंड लाइब्रेरी सेटअप इन 1966 में इसको बनाया गया था एज एन ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर। तो 1966 में, 1966 में इसको ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन की तरह बनाया गया था अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, याद रखने वाली बात है। एंड इट हाउसेज जवाहरलाल नेहरूज पेपर, अदर रिलेटेड फ्रीडम मूवमेंट डॉक्यूमेंट्स, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हैं, है ना। तीन मूर्ति भवन जो कि नेहरू का ऑफिशियल रेसिडेंस था, वहाँ पर ये बेसिकली सिचुएटेड है। और अभी गवर्नमेंट इसको प्रयास कर रही है कि इसको प्राइम मिनिस्टर्स म्यूजियम की तरह बनाया जाए। इट इज गवर्नमेंट क्या प्लान कर रही है कि इसको प्राइम मिनिस्टर्स म्यूजियम बना दिया जाए, PM's म्यूजियम बना दिया जाए, नॉट नेहरू म्यूजियम, है ना। तो ये चीज भी आपको पता होना जरूरी है कि भी लेटेस्ट क्या चल रहा है, तो याद रखना इस चीज को। 9th नेशन पेज पे अगर आते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे भी न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो है CBI कंडक्ट सर्चेज इन BSF रिक्रूटमेंट स्कैम। तो कहा जा रहा है कि BSF रिक्रूटमेंट में स्कैम हुआ था, वहाँ पे CBI जांच कर रही है। तो CBI के बारे में हम बात कर लेते हैं। CBI की अगर हम ओरिजिन देखें तो 1941 के स्पेशल पुलिस एस्टैब्लिशमेंट के रूप में इसकी एस्टैब्लिशमेंट होती है, स्टार्टिंग होती है स्पेशल पुलिस एस्टैब्लिशमेंट के रूप में, जो कि ब्राइबरी एंड करप्शन रिलेटेड केसेस को देखता है ऑफ द सेकेंड वर्ल्ड वॉर के ब्राइबरी एंड करप्शन केसेस को देखने के लिए 1941 में स्पेशल पुलिस एस्टैब्लिशमेंट की तरह इसको सेटअप किया गया था। फिर इसको होम मिनिस्ट्री के अंदर ट्रांसफर किया गया 1946 में एज अंडर द एक्ट ऑफ दिल्ली स्पेशल पुलिस एस्टैब्लिशमेंट एक्ट 1946। ओके, याद रखिएगा, इसको होम मिनिस्ट्री के अंदर डाला गया। अगर आपसे कोई पूछे कि CBI किस तरीके की बॉडी, वेदर इट्स अ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी और इट्स अ स्टैट्यूटरी बॉडी, तो आप अमूमन कह देंगे कि ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, क्योंकि आपको लगेगा कि यार ये दिल्ली स्पेशल पुलिस एस्टैब्लिशमेंट एक्ट के अंदर आता है, इसलिए हो सकता है कि स्टैट्यूटरी बॉडी है। बट लेट मी टेल यू वन थिंग वेरी क्लियर, जो आपका CBI है, इट इज़ नाइदर स्टैट्यूटरी नॉर कॉन्स्टिट्यूशनल, नाइदर स्टैट्यूटरी नॉर कॉन्स्टिट्यूशनल, दोनों तरीके की बॉडी नहीं है CBI, ये याद रखना। CBI का जो हेड होता है उसको डायरेक्टर कहा जाता है, याद रखना, CBI का हेड डायरेक्टर कहलाता है। And now it comes under the jurisdiction of Ministry of Personal, Public Grievances and Pensions. तो किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? Ministry of Personal, Public Grievances and Pension के अंदर आता है। CBI exempted है RTI से, याद रखना, CBI को भी RTI नहीं लागू होता है, जैसे कि NIA में नहीं लागू होता है, NATGRID में नहीं लागू होता, वैसे ही CBI के ऊपर भी RTI लागू नहीं होता है। इसका जो डायरेक्टर होता है वो IPS रैंक का होता है, एंड DGP बोला जाता है, रैंक ऑफ DGP होती है, इज एन IPS ऑफ द रैंक DGP, याद रखना। और
दो साल का टेन्योर रहता है इसका। अभी लोकपाल एक्ट के बाद से थोड़ा प्रोसेस सिलेक्शन की चेंज हो गई है। लोकपाल एक्ट ने बोला कि एक कमेटी बनेगी जिसको प्राइम मिनिस्टर हेड करेगा, लीडर ऑफ अपोजिशन रहेगा या लीडर ऑफ सिंगल लार्जेस्ट पार्टी रहेगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहेगा या सुप्रीम कोर्ट का जज रहेगा फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ सीबीआई डायरेक्टर। ये लोग रिकमेंड करेंगे नाम, है ना, और फिर होम मिनिस्ट्री सेंड करेगी लिस्ट टू द एलिजिबल कैंडिडेट्स टू डीओपीटी, फिर डीओपीटी जाके फाइनली डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल ट्रेनिंग जाके उस लिस्ट से फिर सिलेक्शन करेगा, ठीक है ना। कई लोग कंफ्यूज होते हैं कि सीबीआई और सीआईडी सेम ही है, कई लोग ये कंफ्यूज होते हैं कि सीबीआई और सीआईडी सेम है, तो सीआईडी बता दो, सीआईडी 1902 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बनाई थी, एंड सीआईडी का फुल फॉर्म है क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट, इट्स एन इन्वेस्टिगेशन एंड इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट पुलिस। तो ये स्टेट पुलिस का होता है, सीबीआई सेंट्रल एजेंसी है, सीआईडी जो होता है वो स्टेट पुलिस का होता है, स्टेट पुलिस का पार्ट होता है, और जो का सीबीआई है वो आपका, सीबीआई आपकी एक सेंट्रल एजेंसी है। बीएसएफ की बात करूं तो बीएसएफ फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस कहलाती है, और 1965 फर्स्ट दिसंबर, 1 दिसंबर 1965 में बनी थी जब आपका इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ था, और बेसिकली ये बॉर्डर्स को गार्ड करते हैं पाकिस्तान एंड बांग्लादेश में, ये याद रखना है, पाकिस्तान बांग्लादेश में बॉर्डर्स को गार्ड करते हैं। अब हम बिजनेस और इकोनॉमी पेज में आते हैं, इस पेज में हम बात करें तो नीड FTA टू स्पर इंडिया EU ट्रेड, इंडिया और यूरोपियन यूनियन के ट्रेड की अगर हम बात करते हैं, तो इंडिया यूरोपियन यूनियन के अगर ट्रेड की बात करें तो एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है जो कि हमेशा न्यूज़ में रहा है, वो है BTIA यानी कि बायलेटरल ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट। ये याद रखना हमेशा, BTIA अगर, ये UPSC ने क्वेश्चन पूछा भी हुआ है प्रीलिम्स में कि BTIA किससे रिलेटेड है, तो याद रखना BTIA यानी कि बायलेटरल ट्रेड इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट जो है वो इंडिया और EU यानी इंडिया और यूरोपियन यूनियन का एक ट्रेड एग्रीमेंट है जो कि आज तक हो नहीं पाया, 2007 से शुरू हुआ है, पहली बार जो निगोशिएट हुआ था 2007 में हुआ था, लेकिन आज तक ये 16 राउंड्स ऑफ टॉक के बाद भी ये अभी भी एक मिराज की तरह है, ये अभी भी लागू नहीं हुआ है। कंसर्न्स इंडिया के लिए क्या है कि इंडिया बहुत ज़्यादा मूवमेंट एक्सपेक्ट कर रहा है टेम्प्ररी स्किल्ड वर्कर्स का, फार्मास्यूटिकल सेक्टर को रिलैक्स करना चाहता है, EU इज़ नॉट ग्रांटिंग द डाटा सिक्योर सर्टिफिकेशन टू इंडिया, EU जो है वो इंडिया को डाटा सिक्योर सर्टिफिकेशन नहीं दे रहा है, एंड राइजिंग पॉपुलिज्म एंड प्रोटेक्शनिज्म इन यूरोप, यूरोप में पॉपुलिज्म और प्रोटेक्शनिज्म दोनों बढ़ रहे हैं। यूरोप के क्या इश्यूज हैं कि प्रोटेक्शन ऑफ फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्या रहेगा BTIA के अंदर, वो नहीं समझ में आ रहा। इंडिया हैज अलाउड लॉट ऑफ बिलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटीज टू लैप्स, बहुत सारी ट्रीटीज लैप्स हो गई हैं, इंडिया ने ऐसे अलाउ किया है, तो ये भी उनके लिए इशू है। इंडिया इज नॉट, डज नॉट हैव अ डाटा प्राइवेसी लॉ, डाटा प्राइवेसी का लॉ इतना अच्छा नहीं है इंडिया में। ग्रेटर मार्केट एक्सेस वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं ऑटोमोबाइल्स में, वाइन्स में, प्रोडक्ट्स में, एंड दे एक्सपेक्ट स्ट्रॉन्ग इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रिजीम, IP राइट्स को अच्छे से मेंटेन कराना चाहते हैं। तो ये कुछ इशूज है जिन पे अभी निगोशिएशन हो रहे हैं। BTIA यानी कि बायलेटरल ट्रेड इन्वेस्टमेंट एग्रीमेंट, याद रखना ये इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच का है, ये जरूर याद रखना। स्टडी ऑन नेशनल गैस ग्रिड सून, तो नेशनल गैस ग्रिड के लिए स्टडी शुरू की जा रही है, इंडिया में एक नेशनल गैस ग्रिड बनेगा बेसिकली, और इसकी स्टडी कौन कर रहा है, तो कौन फैसिलिटेट करेगा, तो US एंटिटी होगी फॉर पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस रेगुलेटरी बोर्ड, वो करेगी इस स्टडी को। ओके, स्टडी टू फैसिलिटेट द डेवलपमेंट ऑफ अ नेशनल गैस ग्रिड इज टू बी अंडरटेकन सून बाय अ US एंटिटी, तो US एंटिटी रहेगी, US यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स की एक एंटिटी रहेगी जो कि ये स्टडी करेगी इंडिया में कि एक नेशनल गैस ग्रिड कैसे होगा, क्या उसकी खूबियां रहेंगी। द स्टडी विल एम एट डेवलपिंग एन इकोनॉमिक बेसिस, क्या इकोनॉमिक बेसिस रहेगा फॉर बिल्डिंग इंडियाज नेचुरल गैस ग्रिड, इंडिया का नेचुरल गैस ग्रिड किस तरीके से बनेगा। अगर हम बात करें नेचुरल गैस का, तो नेचुरल गैस में याद रखना कि मीथेन मेजॉरिटी में रहता है, CH4 जिसको बोलते हैं, मीथेन में मेजॉरिटी रहता है, और उसका अगर एनर्जी बास्केट में देखें तो इंडिया में केवल 6.2% है नेचुरल गैस, और ग्लोबली अगर एवरेज देखें तो 23.4% है, तो 23.4% ग्लोबली है, इंडिया में केवल 6.2% है, तो इसको और बढ़ाने की जरूरत है, उसी के लिए ये पूरी स्टडी की जा रही है नेशनल गैस ग्रिड के थ्रू। ओके, सो दैट इज इट फॉर द डे फ्रेंड्स, आई होप यू लाइक दैट वीडियो, प्लीज डू लाइक एंड सब्सक्राइब, कीप लविंग अस, कीप शेयरिंग अस। हाँ, आंसर्स मैंने आपको बताने का बोला था, लेट मी टेल यू द आंसर्स फर्स्ट, आंसर्स मैं एक बार आपको बता दूं। सो द आंसर्स फॉर द डे, जो पहला क्वेश्चन मैंने पूछा था एक्सरसाइज मैथ्री पूछा था, दूसरा क्वाड ग्रुप पूछा था, और तीसरा पूछा था आपसे ग्लोबल ओशंस, तो आंसर रहेगा CAB, CAB यानी कि जो पहला है उसका आंसर क्या है, इंडिया थाईलैंड मैत्री ए, दूसरा जो है क्वाड ग्रुप वाले के में तो फर्स्ट एंड सेकंड बस सही थे, और तीसरा जो था उसका आंसर है बी यानी कि ओनली 2 and 3। सो दिस इज फॉर द डे, आई होप यू लाइक दैट वीडियो, प्लीज डू लाइक एंड सब्सक्राइब, कीप लविंग अस, कीप शेयरिंग अस, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।